गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू परी एंड डुगू की दुनिया। गर्मी बहुत बढ़ गई है, तो आप लोग सभी स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। सुबह के बज रहे हैं 7 और धीरे तैयार हो गए हैं जाने के लिए बाहर। खाना को परी और डुगू सो रहे हैं। वेलकम बैक दोस्तों, आप सभी को रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। परी तैयार हो गई है, आज है कन्या पूजन। आज उसका बहुत डिमांड है, उसको बहुत सारी जगहों में जाना है। पैंडल कहाँ गया? पैंडल नहीं है, तो अभी पहले जाएगी वो हमारे फ्लैट में। उसके बाद फिर उसको जाना है अपनी मैडम के घर। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। इसको तो बहुत शौक है। परी पहुंच गई है कन्या पूजन के लिए और उसका श्रृंगार किया जा रहा है। सबसे पहले उसके पैर को पानी से धोया गया और अभी ये आंटी जी उसको नेल पॉलिश लगा रही है पैरों में, जो कि परी चुपचाप बैठ के लगवा रही है। उसको ऐसे भी बहुत पसंद है तैयार होना, मेकअप करना। उसके बाद वो बैठ के अच्छे से नेल पॉलिश लगवाई। फिर उसने आंटी जी ने उसको एक गले में चेन पहनाई और वो पायल पहनी थी। आज चूड़ियाँ भी मैंने उसको पहना दी थी और उसने एक सुंदर सा लहंगा पहना हुआ था। उसके साथ और भी बच्चियाँ थी जो वहाँ पे एंजॉय कर रहे थे और परी नानी जी के साथ बग बग किए जा रही थी। उसे मज़ा आ रहा था ये सारी चीज़ें जो भी हो रही थी, और उसे थोड़ा आश्चर्य भी लग रहा था कि मेरे पैर क्यों धोए जा रहे हैं। उसके बाद वो देखिए कितना बक कर रही है नानी जी के साथ। ठीक है आंटी, तो मैं आऊँ आपके यहाँ या आप आ जाओगे, या कैसे? परी के बाद अब आई बारी डुगू की। डुगू जी बने थे वहाँ बटुक, उनका भी स्वागत किया आंटी जी ने। तिलक किया, उसको हाथ में मोली बांधा और यहाँ पे देखिए परी कितनी प्यारी लग रही है चूनर पहन के। और वो देखिए देख रही है सब कुछ, अपने फ्रेंड के साथ खेल रही है और वेट कर रही है खाने का। और यहाँ पे देखिए डुगू के हाथों में मोली बांध रही है आंटी जी, और डुगू शांति से बैठा हुआ है, सारी एक्टिविटी करवा रहा है। इसके बाद ये अब आई खाने की बारी, तो उनको प्रसाद मिल गया था, पूड़ी, हलवा, खीर और चना। और ये मिला परी को अपना गिफ्ट। इस गिफ्ट में फल, पैसे, पेंसिल, और परी अब नानी जी को दे रही है आशीर्वाद। और साथ ही में परी को एक सुंदर सा टेडी बेयर भी मिला, जिसको लेके वो बहुत खुश थी। और डुगू को मिला एक पूरा कलरिंग का सेट, जिसमें ड्राइंग बुक, कलर्स, पेंसिल एक्सेट्रा बहुत सारी चीज़ें थी। देखिए परी कितनी खुश हो गई अपना गिफ्ट लेके। टेडी बियर दादा এসছে। और ये हम पहुंच गए अपने घर, जहां उसके पापा उनका स्वागत कर रहे हैं। और परी ये अपना चूल्हा उतारने नहीं जा रही थी। नहीं, मैं बहुत सुंदर लग रही हूँ, मैं नहीं खोलूँगी। उसके बाद परी को फिर जाना था अपनी मैम के यहाँ, वहाँ पे भी कन्या पूजन थी, पर उसने ये अपना चूल्हा नहीं उतारा और वो मेरे साथ निकल गई मैम के घर जाने के लिए। देखिए लिफ्ट में भी उसको था कि मुझे मैम को दिखाना है मैं कितनी सुंदर लग रही हूँ ये सब पहन के। ऊपर ग्लास उठाओ। फिर वो गई अपने ट्यूशन। बहुत गर्मी लग रही है ना परी, बहुत गर्मी लग रही है, इसलिए परी पी रही है खट्टा जूस। डुगू पी लिया। डुगू से हाय।
अब दोस्तों मैं आ गई हूँ किचन में। इतनी गर्मी है, क्या खाया जाए सोचते सोचते तो दिमाग ख़राब हो जाता है। कुछ टेस्टी भी चाहिए पर लेस स्पाइसी चाहिए। तो मैं सोच रही थी, फिर मैंने सोचा कि सिंपल सा आलू मटर प्याज टमाटर डाल के एक भुजिया जैसा कुछ बनाया जाए। पर वो टेस्टी कैसे होगा यही मैं सोच रही थी। तब मुझे ध्यान आया कि हमारे पास है मैगी का मैजिक मसाला, जिसको डालने से किसी भी सब्ज़ी का टेस्ट चेंज हो जाता है। तो इसको मैंने अच्छे से फ्राई किया ढक ढक के, ताकि ये पक जाए। और यहाँ पे डुग्गू के सर आए हुए थे तबला सिखाने के लिए, और डुग्गू यहाँ पे तबला बजा रहा था। इतनी गर्मी थी कि परी और उसके पापा तो रूम में ही थे एसी चला के। उसके बाद मेरी यहाँ पे सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट बनने को ही आ गई थी, तो मैंने इसमें डाला हल्दी और डाला अपना मैजिक मसाला, जिसके डालने से इसका टेस्ट बहुत ही यम्मी हो गया था। और ये था हमारा सिंपल सा रात का डिनर, जिसमें मैंने अभी 2 थालियाँ लगाई हैं। डिनर में था हमारा जो भुजिया मैंने बनाया आलू मटर प्याज टमाटर का, वो था। उसके बाद थी रोटियाँ, दही जो मैं घर में बनाती हूँ, दही था। देखिए ये भुजिया कैसा यम्मी यम्मी लग रहा है देखने में, खाने में भी बहुत यम्मी था। और घर का दही था जिसमें चीनी डाल के खाते हैं ये लोग, मैं बिना चीनी के ही खाती हूँ। और कल जो खीर बना था वो खीर था। तो डिनर करने के बाद फिर हम लोग अपने रूम में ही थे। गर्मी लग रही थी, टीवी वगैरह देखने का मन नहीं कर रहा था, तो रूम में ही हम गपशप करते हुए। फिर उसके बाद परी की बदमाशी हो रही थी, डुग्गू का थोड़ा तबीयत ठीक नहीं लग रहा था, उसकी आंखें फूल गई हैं, शायद उसको ठंड लग गई है आँखों में। तो फिर ये देखिए कितना चीनी डालना पड़ता है इनके दही में। तो खाना पीना ख़त्म करके थोड़े गपशप करके हम लोग फिर चले गए सोने के लिए, और फिर कल का दिन ख़त्म हो गया। बाय बाय।